एक घना सा जंगल था। वहाँ एक बहुत बड़ा पीपल का पेड़ खड़ा था। उसी की ऊंची डाल पर रहती थी एक नन्ही सी चिड़िया जिसका नाम था चिंकी। चिंकी सुबह सुबह मधुर आवाज में गाती, चूं चू, चूं चू। जंगल के सारे जानवर उसकी आवाज सुनकर ताजा हो जाते। उसी पेड़ के नीचे अक्सर एक शरारती बंदर बबलू बैठा रहता था। उसकी आदत ही थी उछल कूद करना और दूसरों को परेशान करना। एक दिन बबलू ने सोचा, अरे ये चिड़िया रोज रोज गाना गाती है, आज इसे थोड़ा परेशान करके मजा लेते हैं। चिंकी अपने घोंसले में अंडे से रही थी कि अचानक पूरा घोंसला हिलने लगा। चिंकी बोली, अरे कौन मेरा घर हिला रहा है? नीचे से बबलू हंसते हुए बोला, अरे मैं हूँ, तुम्हारा पुराना दोस्त बबलू। बस हल्का फुल्का मजाक कर रहा हूँ। चिंकी नाराज होकर बोली, अरे ओ शैतान बबलू, तुझे मजाक करने के लिए मेरा घर ही मिला? गिर गया तो? बबलू जीभ निकाल कर बोला, अरे छोटू सी चिड़िया, तू तो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाती है, मजा तो इसी में है। बबलू ने फिर डाल को हिलाया। इस बार चिंकी ने गुस्से में उड़कर बबलू की नाक पर जोर से चोंच मार दी। ठक! बबलू दर्द से चिल्लाया, अरे मम्मी, ये चिड़िया तो सच में खतरनाक है। जंगल के पास खड़े खरगोश और हिरण हंस हंस कर लोटपोट हो गए। उस दिन के बाद दोनों का झगड़ा रोज का काम हो गया। कभी बबलू चिंकी की पूंछ पकड़ लेता, कभी चिंकी उसकी पीठ पर बैठकर बाल नोच लेती। जंगल के सारे जानवर कहते, ये बंदर और चिड़िया की जोड़ी तो सर्कस से भी मजेदार है। एक दिन बबलू ने नई शरारत की। उसने चिंकी की आवाज की नकल की, चूं चू, टेंटे, टून टू। इतना अजीब बोला कि सारे जानवर पेट पकड़कर हंसने लगे। चिंकी गुस्से में बोली, अबे ओ बकलोल, मेरी आवाज बिगाड़कर मुझे मजाक बना रहा है क्या? चिंकी ने सोचा, ये बंदर अगर रोज रोज ऐसे ही छेड़ेगा तो मेरा जीना मुश्किल कर देगा। आज इसे सबक सिखाना ही पड़ेगा। वह उड़कर पास के खेत में गई और वहां से एक लाल मिर्च उठाकर ले आई। बबलू को केले बहुत पसंद थे। चिंकी ने चुपके से उसकी केले की गड्डी में जाकर मिर्च रगड़ दी। जैसे ही बबलू ने केला खाया, उसका मुंह जलने लगा। अरे आग लग गई, पानी, पानी! वह दौड़ दौड़ कर नदी में कूदा। जंगल के सारे जानवर यह नजारा देखकर हंसते हंसते लोटपोट हो गए। बबलू मुंह फुलाकर बोला, चिड़िया, तू तो बहुत खतरनाक निकली, मुझे धोखा दिया। चिंकी हंसते हुए बोली, अरे यह तो बस हल्का सा सबक था, अब रोज शरारत मत करना। लेकिन दोनों की नोकझोंक से जंगल और भी रंगीन हो गया। मिर्ची वाला किस्सा तो खत्म हो गया, लेकिन उसी दिन से बबलू को लगा कि चिंकी बहुत चालाक और मजेदार है। उसने सोचा, लड़की तो तेज निकली, अकेला इसे हराना मुश्किल है, चलो दोस्ती ही कर लेते हैं। वह बोला, अरे चिंकी, अब झगड़े बहुत हो गए, चल आज से दोस्त बन जाते हैं। चिंकी बोली, ठीक है, लेकिन वादा करो मेरे घोंसले को कभी नहीं गिराओगे। बबलू ने कसम खाई, नहीं गिराऊंगा। दोस्ती पक्की हुई तो दोनों को मस्ती सूझी। बबलू ने कहा, चल जंगल में घूमकर मजे करते हैं। चिंकी बोली, हाँ, लेकिन मैं उड़ूंगी और तू कूदेगा, देखना कौन पहले पहुंचता है। दोनों ने दौड़ लगाई। चिंकी उड़कर आगे निकल जाती, बबलू लताओं से झूलता झूलता पीछे पीछे आता। सारे जानवर ताली बजाकर हौसला बढ़ाते। वाह, क्या जोड़ी है! एक दिन दोनों नदी किनारे पहुँचे। बबलू ने पानी में छलांग लगाई और छपाक छपाक करने लगा। चिंकी ऊपर से बोली, पानी में मछलियों को मत डराना। बबलू बोला, अरे मैं तो मजे ले रहा हूँ। उसने मुंह से पानी भरा और ऊपर की ओर फेंका। पानी सीधे चिंकी पर गिरा। भीगी हुई चिंकी चिल्लाई, अरे तू तो बदमाश ही रहेगा। पेड़ पर एक बड़ा मधुमक्खी का छत्ता लटका था। बबलू बोला, वाह, कितना सारा शहद है, चल खाते हैं। चिंकी ने समझाया, अरे वहाँ मत जाना, मधुमक्खियाँ काट लेंगी। लेकिन बबलू कहाँ मानता था। उसने छत्ते पर हाथ मारा और भू भू हजारों मधुमक्खियाँ पीछे पड़ गईं। बबलू भागा भागा, चिंकी हंस हंस कर पागल। एक बार तेज आंधी आई और चिंकी का घोंसला टूटकर गिर गया। बेचारी चिंकी बहुत दुखी हो गई। बबलू बोला, चिंता मत कर, मैं तेरे लिए नया घर बनाऊंगा। उसने टहनियाँ, पत्ते और घास इकट्ठा की। चिंकी भी साथ लगी। दोनों ने मिलकर एक सुंदर घोंसला बनाया। चिंकी बोली, सच्चा दोस्त वही जो मुसीबत में काम आए।
एक दिन बबलू बोला, जंगल तो रोज देखते हैं, चल शहर घूमने चलते हैं। चिंकी बोली, शहर? वहाँ इंसान रहते हैं, खतरा होगा। बबलू बोला, अरे तू डरपोक है, मैं हूँ ना। आखिर दोनों शहर जाने के लिए निकल पड़े। शहर पहुंचकर चिंकी ने पहली बार कारें, बसें और ऊंची ऊंची इमारतें देखीं। वह बोली, अरे ये तो हमारे जंगल से बिल्कुल अलग है। बबलू दुकान के सामने खड़ा होकर बोला, वाह, यहाँ तो ढेर सारी मिठाइयाँ हैं। उसकी आंखें चमक गईं। बबलू से रहा नहीं गया। उसने चुपके से लड्डू उठा लिया और चिंकी को खिलाया। चिंकी हिचकिचाई, ये ठीक नहीं है, लेकिन मीठा देखकर वह भी खा गई। तभी दुकानदार आ गया और डंडा लेकर दौड़ा। ओ चोर बंदर, रुको! बबलू सिर पर हाथ रखकर भागा। चिंकी भी उसके पीछे उड़ती रही। शहर के बच्चे ताली बजाकर चिल्लाने लगे, पकड़ो, पकड़ो! बबलू किसी तरह पेड़ पर चढ़ गया। चिंकी उसके ऊपर आ बैठी। दोनों हाफते हंस पड़े। चिंकी बोली, देखा, चोरी का अंजाम यही होता है। डर के मारे दोनों वापस जंगल आ गए। बबलू बोला, अब कभी चोरी नहीं करूंगा। चिंकी बोली, हाँ, अब हम अपने जंगल के फलों से ही मजे करेंगे। दोनों ने मिलकर आम, जामुन और बेर खाए और हंसते हंसते सो गए।